नमस्कार। अभी आज का हम लोगों का लाइव सेशन है ज़िद्दी खांसी और खांसी से जुड़े अन्य जानकारियों के ऊपर, क्योंकि आम तौर पे हम लोग देखते हैं कि खांसी बहुत साधारण सी लगती है। अगर कोई भी घर का सदस्य या हम खुद भी खांस रहे हों, तो हमें लगता है कि खांसी बहुत आम है, 2-3 दिन खांसें, फिर 4 दिन खांसें। फिर उसके बाद पता लगता है कि नहीं, ये खांसी कुछ ज़्यादा परेशान कर रही है, क्योंकि पब्लिकली आपको कभी भी खांसी आ जाती है और काफ़ी परेशानी होती है, आसपास के लोग आपको देखते हैं। इस चलते हमें लगता है कि खांसी को ठीक करना चाहिए। लेकिन जब तक हमें ये रियलाइज़ होता है कि खांसी थोड़ी-सी अलग है, तो फिर हम जाते हैं, फिर कफ सिरप ले लेते हैं दवाई दुकान से या कहीं से भी ओवर द काउंटर कफ सिरप। बहुत सारे ब्रांड्स हैं, कुछ भी अपने हिसाब से, कोई ग्रीनलिक्टस ले लेता है, कोई एस्कोरिन ले लेता है, कोई कुछ ले लेता है। लेकिन हम लोग कभी ये नहीं सोचते कि खांसी आखिर हुई क्यों? इसका कारण क्या था? अगर आपको एक बार ग्रीनलिक्टस या एस्कोरिल या कोई भी कफ सिरप को काम कर जाए, तो ज़रूरी नहीं कि अगले बार वो कफ सिरप आपके लिए काम ही करे। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ये जानना कि खांसी को कभी छोटे या कमतर करके मत आँकिए कि ऐसे ही है, ये तो होता रहता है, मौसमी है। क्योंकि बहुत बार एक खांसी आपको कहीं से कहीं तक पहुँचा सकती है। सबसे पहले ज़रूरी है कि खांसी के प्रारूप को जाना जाए कि आम तौर पे खांसी बोलते हैं, या कोई भी एक डॉक्टर जो हिस्ट्री लेते हैं या मैं खुद अपने पेशेंट से लेता हूँ, तो उसमें मुख्यतः कुछ बिंदु होते हैं जिसके बारे में हमें जानना ज़रूरी है। वो होता है कि खांसी कितने दिनों से है, 1 वीक से है, 2 दिन से है, या 1 महीने से ज़्यादा है। क्या खांसी में बलगम आता है, खखार आता है, या आमतौर पे कफ आता है? आता है तो कैसा आता है? पीला आ रहा है, गाढ़ा आता है, या पानी की तरह आ रहा है, या साधारण आ रहा है, या नहीं आता है, एकदम सूखी खांसी, कुछ नहीं आता है, या गले में अटका रहता है। तीसरी चीज़ जो पूछते हैं कि खांसी के अलावा क्या आपको गले से कभी रात में आवाज़ भी आती है, साए साए करके, सीटी की तरह? क्या खांसते-खांसते दम भी फूलता है? क्या आपको लगता है कि खांसी के अलावा आपको बुखार भी है? और खांसी के अलावा आप में क्या लक्षण है? क्या आप सीढ़ी चढ़ो तो साँस फूलने लगती है आपकी, भारी सामान उठाओ तो साँस फूलता है? तो ये कुछ एक चीज़ें हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट है खांसी के पेशेंट से हिस्ट्री लेना। सारे डॉक्टर्स हम लोग पूछते हैं और तब डिसाइड करते हैं कि खांसी आपकी किस कैटेगरी में है, ड्राई कफ है या एक्सपेक्टोरेंट कफ है, और अगर है भी है तो ये क्या एक्यूट है, 14 दिन 2 वीक तक एक्यूट बोलते हैं, 2 से 6 सप्ताह तक उसको सब एक्यूट बोलते हैं, और उससे ऊपर चला जाए तो क्रोनिक हो जाता है या लंबे दौर से खांसी आते हैं। तो कितने दिन से खांसी है, इस पर भी बहुत कुछ डिपेंड करेगा कि किस टाइप की खांसी है। केवल कफ सिरप पीने से खांसी नहीं जाती, उसकी उत्पत्ति, उसका कारण खोजना सबसे इम्पोर्टेंट है हम सभी के लिए, तभी हमें लंबा आराम मिलता है। मुख्यतः कुछ खांसी के कारण है जो मैं आपको बताता हूँ। अगर सूखी खांसी है तो उसमें एलर्जी कफ सबसे आम तौर पे आता है, जो पॉल्यूशन से हो, किसी प्रकार की एलर्जी से हो, जिसमें आप केवल खांसते हैं, क्योंकि वो एलर्जेन अंदर जाके ट्रिगर करता है आपके श्वास नली को, और आप केवल खांसते हैं, लेकिन कुछ निकलता नहीं है, आप बस खांसते हैं और केवल खांसते हैं। दूसरा कफ जो है, उसमें क्या होता है कि कफ निकलने लगता है, का मतलब खखार या बलगम निकलता है, आसानी से नहीं निकलता, प्लस उसमें गले में अटका लगता है कि कुछ फंस रहा है गले में, मेरे कुछ फंस रहा है। तो इससे क्या होता है कि जब तक वो पूरा खुल के नहीं निकलता, आपका लगता है कि सांस भी अटक रहा है। जब मैं खांसता हूँ मेरा कफ में भर जाता है, निकल नहीं पाता। तो ज़रूरी होता है कि उस टाइप के खांसी में आप ऐसा कफ सिरप लें जिससे कफ निकालने में मदद मिले। एक्सपेक्टोरेंट्स लें, एम्ब्रोक्सोल हो गया, ग्वेनोकेसिन हो गया, टर्बिटोलिन हो गया, या फिर लेवोसल्बुटामोल, जो आपको कफ निकालने में मदद करें। लेकिन कफ निकालने के लिए ज़रूरी है कि कफ अगर जमा हुआ आता है, बताए कि गाढ़ा कफ आ रहा है, तो ये देखें कि कहीं पीला तो नहीं, म्यूकोपुरुलेंट तो नहीं है। अगर इन्फेक्टिव है, पीला है, तो हो सकता है एंटीबायोटिक का शॉर्ट कोर्स खाना पड़े। लेकिन ऐसा बस 20 से 30% के खांसी में है। ज़्यादातर कफ एलर्जिक या इस्नोफिलिक यही होते हैं, खासकर जब अभी मौसम बदल रहा है बारिश के समय। तो ये ज़रूरी है जानना कि जब भी कफ हो तो आप ऐसा नहीं कि एक बाज़ार से खरीद के एजिथ्रोमाइसिन खा लीजिए, एजिथ्रल खा लीजिए, जो खाइए, या बाज़ार से खरीद करके कुछ एंटीबायोटिक खा लीजिए, और या सुई लगा लीजिए कि खांसी ठीक नहीं हो रहा है तो एंटीबायोटिक खा लें, 2-4 दिन ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं होता है। इसलिए ही एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है।
कि हम लोग अनजुडिशियसली बिना किसी निर्णय के, बिना किसी कारण के दवाई दुकान के पास जाते हैं और ले लेते हैं। हो सकता है कि अगली बार खांसी हो तो उस दवाई से भी काम ना करे जो आप ले चुके हो, कि आप कोर्स तो खाते नहीं, 2-4 टैबलेट खाए, ठीक हुआ, छोड़ दी। तो कारण पहचान कर पूरा कोर्स खाइए। अगर खांसी जमी हुई है, निकाल नहीं पा रहे हैं, जैसे खासकर बच्चों में या बूढ़ों में जिन्हें दिक्कत होती है निकालने में, तो वो खांसी बार बार जमने के चलते निमोनिया हो सकता है, या खांसी में आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। उस केस में उसको निकालने की दवाइयाँ दी जाती हैं। तो हम लोग बात कर रहे थे कि किस टाइप के खांसी पे कौन सा कफ सिरप देना चाहिए। तो खांसी पे कफ सिरप के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो आ सकता है कि जैसे अगर आपकी खांसी गाढ़ा है, जो आप बोलते हैं कि मोटा निकल रहा है, कफ ठीक से निकलता नहीं, तो कफ पतला करने वाला दवाई देने से कफ आराम से निकल जाएगा और खांसी आपकी हो सकता है कि ठीक हो जाए। क्योंकि कफ जब तक फंसा रहेगा, श्वास नली के अंदर ट्रिगर मिलता रहेगा कफ को, आपके खांसी को, कि वो बार बार कफ निकालो, लेकिन कफ आप निकाल नहीं पाओगे और आपको खांसी होती रहेगी। और दिलचस्प बात है कि बहुत सारे लोग जा कर के ओवर द काउंटर कफ दबाने वाली दवाई ले लेते हैं, जबकि उनको पता नहीं होता कि कफ दबाने के जगह हमें ऐसा दवाई लेना है जो हमारे बलगम को निकाले। तो ये बहुत ज़रूरी है जानना कि आपको किस टाइप का खांसी है और उसमें कौन सी दवाई चलेगी। आमतौर पे जो खांसी देखी गई है, जो सब एक्यूट 2 से 4 हफ्ते या 4 हफ्ते से ज़्यादा हो, उसमें मुख्यतः ट्रॉपिकल पल्मोनरी इस्नोफिलिया है, टीपीई जो खांसी है, जो कि एक इस्नोफिलिक वेरिएंट के चलते होता है, एलर्जी के चलते। ये खांसी में लक्षण क्या है कि गले में साए सीटी की तरह शाम में आवाज़ें भी आती हैं। खांसी बहुत ज़िद्दी होती है, जल्दी जाती नहीं, जैसे दोपहर से शाम हो, शाम से रात हो, आप खांसते खांसते परेशान हो जाते हो, लेकिन ये खांसी बिल्कुल ठीक नहीं होती। आप जाते हो, एंटीबायोटिक खाते हो, आप एंटी एलर्जिक खाते हो सकता है 2-20% फ़ायदा हो, ये खांसी वापस से आ जाती है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप इसको जानो कि इसका कॉज जो है वो इस्नोफिलिया का काउंट बढ़ना है आपके ब्लड सेल्स में, और इस्नोफिल का काउंट बढ़ने के लिए आपको उस इस्नोफिल के ट्रीटमेंट के लिए दवाई लेनी है, जो कि टैबलेट है, डाइथाइल कार्बामाजिन है, जो बोल सकते हो आप डीसी फोर्ट या बेनोसाइड फोर्ट, वो सारी चीज़ें हैं। या आपको कुछ एंटी एलर्जिक मोन्टेलुकास्ट, पेक्सोपेनाडिन या बेपोस्टैटिन या कुछ भी आपको लेना पड़ सकता है कॉम्बिनेशन में। और टीपीई की दिलचस्प बात है कि टीपीई में कोई एंटीबायोटिक आपको हेल्प नहीं करेगा। तो आप खांसते रहते हो, एंटीबायोटिक खाते रहते हो, सिरप भी लेते हो, लेकिन फिर भी खांसी नहीं जाती, क्योंकि आप इस्नोफिल का इलाज नहीं करें। इस्नोफिल काउंट बढ़ने का कॉज होता है आपका वॉर्म इन्फेस्टेशन, जिसका आप ट्रीटमेंट नहीं कराते। तो सरल भाषा में बताऊं तो ऐसी कोई भी खांसी जो गले में सुरसुरी लेकर आए, आपको गला इरिटेशन हो, कफ फंसा हुआ लगे, ना निकले, शाम के समय आपका कफ ज़्यादा हो जाए, आप बार बार एंटीबायोटिक एंटी एलर्जिक खा रहे हो लेकिन कोई फ़ायदा ना हो, थोड़ा फ़ायदा हो फिर ना हो, ऐसा कफ 2 या 4 हफ्ते से ज़्यादा हो, तो और ख़ासकर मौसम जब बदले तब हो, तो ये ट्रॉपिकल पल्मोनरी इस्नोफिलिया में ही आएगा, उसी ग्रुप में आता है और वही कफ होता है। और इसका इलाज बहुत सरल है, 7 से 14 दिन दवाई चलेगी, डिपेंड करेगा आपका लेवल क्या है, आप कितने बीमार हो, आपका चेस्ट में कैसी आवाज़ आ रही है, स्टेथो से चेक करके। तो हमेशा कॉज को पहचान करके ट्रीटमेंट करेंगे खांसी का ना, तो खांसी बहुत जल्द ठीक होगी, आप परेशान नहीं होंगे। अब आते हैं ऐसे मरीज जिनको खांसते खांसते दम फूलता है या दमा होता है। देखिए, तो अगर आप खांस रहे हैं और आपका दम फूल रहा है, तो ज़रूरी नहीं कि आपको दमा ही हो गया। जैसे लोग बोलते हैं कि सर खांसते खांसते दम फूल रहा है, दमा है, ऐसा नहीं है। अगर आपको खांसते खांसते दम फूलता है तो हो सकता है आपको कफ वेरिएंट अस्थमा हो, एक अस्थमा का ही वेरिएशन है, लेकिन इसमें कफ ज़्यादा होता है, ज़्यादा खांसते हो आप रेदर देन दम फूलने के। तो उसमें आप बहुत सारी चीज़ें ले लो, आप एंटी एलर्जिक टैबलेट ले लो, आप कफ सिरप ले लो, एंटीबायोटिक ले लो, या इवन टीपीई का जो दवाई बताया वो भी खा लो, काम नहीं करेगा। उसमें बस और बस काम करता है इनहेलर। कोई भी इनहेलर है, ये इनहेलर शॉर्ट कोर्स के लिए देते हैं, 2 से 4 हफ्ते के लिए दे सकते हैं। जैसे इनहेलर अपना काम करेगा, वो ट्रिगर चला जाएगा, वो सीजन चला जाएगा और आपकी खांसी चली जाएगी। लास्ट ईयर सितंबर में सेम कफ वेरिएंट अस्थमा मेरे को हुआ था। लास्ट ईयर सितंबर में पहले बार मेरा शुरू हुआ, और मैंने बहुत सारी चीज़ें, पहले मुझे लगा कि एलर्जिक है, शुरू में दम नहीं फूला, फिर धीरे धीरे दम फूलने लगा, तो मुझे लगा कि नहीं, एलर्जिक के अलावा आपको कुछ और है। तो मैंने एग्जैक्टली इनहेलर लेना शुरू किया, और इनहेलर के 2 से 4 दिन के अंदर मेरी खांसी पूरी ठीक हो गई और दम भी नहीं फूलता था। जबकि मुझे इतनी तेज़ खांसी आई थी लास्ट सितंबर,
लाइफ में पहली बार कि मैं 20 दिन से 1 महीना खांसी से परेशान था। हर चीज़ करके देख लिया लेकिन खांसी नहीं गई। फाइनली मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये कफ वेरिएंट अस्थमा है और फिर मैंने इनहेलर शुरू किया और 10 से 15 दिन में खांसी बिल्कुल चली गई। पूरे सितंबर में ही खांसी चली गई। तो ये फ़र्क पड़ता है अगर आप कारण जान पाओ कि किस तरह से खांसी, अगर आप एक अच्छे डॉक्टर से मिलो जो आपके चेस्ट छाती का एग्जामिनेशन कर पाए, आपके बकल म्यूकोसा को देख पाए, अगर ज़रूरी हो तो आपके ब्लड का सीबीसी टेस्ट करा कर देख ले। ये सारा का समारूप आपको लंबे देर तक खांसी से आराम दे सकता है, न कि एक दवाई दुकान से या किसी से पूछ कर कोई खांसी का सिरप पीने से होगा। बहुत बार हम लोग कहते हैं कि अरे उसको भी तो ऐसा ही खांसी हो रहा था, वो ये सिरप पिया तो ठीक हो गया, तो हम भी ले लेंगे, पी लेंगे। 2 चीज़ होता है, एक ड्रग आपको पता नहीं है कि लेना है कि नहीं लेना, आप लेते हो, उसके साइड इफेक्ट से भी आप जूझ रहे हो। दूसरा पैसे का लॉस, क्योंकि आप कफ सिरप फ्री तो मिलता नहीं, 80 रुपये का मिले, 100 रुपये का मिले, आप 1-2 फाइल पी लेते हो, कुछ आराम नहीं होता, तब आप जाते हो डॉक्टर के पास या कंसल्ट करने या पता करने। हर एक मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स, हर एक मेडिसिन की ज़रूरत बॉडी में बनी हुई है। बिना वजह के खुद से खुद का इलाज करना बहुत नुकसान दे सकता है हम सभी को। अब जो तीसरा सबसे आम कारण है क्रॉनिक कफ में, हम बात करें यहाँ खांसी, जो 12 हफ्ते, आप बोल सकते हो 8 से 12 हफ्ते या उससे ज़्यादा, यानी 1 से 2 महीने या 2 महीने से भी ज़्यादा दिन से है। तो अब देखा जा रहा है कि लोग टीबी की दवाई खुद से भी लेते हैं या कहीं कोई डॉक्टर से दिखाएं जो आसपास के हैं, तो उनको लगता है कि अरे एक्सरे में कुछ दिख रहा है, ये दाग है, ये धब्बा है, टीबी की दवाई स्टार्ट कर दो। ऐसा नहीं होता। अगर खांसी 2 महीने से या 1.5 महीने से उससे ज़्यादा है तो ज़रूरी नहीं कि एक्सरे में कुछ दिख जाए तो वो टीबी ही हो। टीबी और खांसी एक लक्षण है खांसी टीबी का, लेकिन ज़रूरी नहीं कि अगर आपको खांसी है तो आप टीबी हो गया अगर वो ठीक नहीं हो रहा है। आप कारण भी तो देखो, कारण पहचानो, तब जान सकते हो कि टीबी है वाली खांसी है कि नहीं है। सबसे आम तौर पे जो कारण है, जो बहुत बड़ा कारण है खांसी का, वो एक और कारण है पोस्ट नेजल ड्रिप, PND। इसमें क्या होता है कि गला में हमेशा कुछ लगेगा कि फंसा हुआ है और कफ निकलता नहीं है, बार ऐसे आप करोगे, खांसोगे ऐसे करोगे, लेकिन इससे कोई सॉल्यूशन नहीं होगा क्योंकि वो कफ निकलेगा नहीं, बहुत स्टिकी होता है, गला में फंसा रहता है। इसलिए ज़रूरी है कि वैसे कफ के लिए हम लोग कफ सिरप के जगह एंटी एलर्जिक टैबलेट लेने के, एंटीबायोटिक लेने के जगह उसके लिए नेजल स्प्रे ले। वो स्प्रे आपको पोस्ट नेजल ड्रिप जो पीछे ट्रिगर कर रहा है, हमारे खांसी को बार बार ला रहा है, उस कफ को यहाँ जमने नहीं देगा और धीरे धीरे आपको पूरा तौर पे आराम हो जाएगा। ऐसी खांसी जो 2 महीने या 1.5 महीने से भी ज़्यादा लंबी है, हो सकता है इस कारण से हो। तो ज़रूरी है आपके चेस्ट का एग्जामिनेशन, आपके ब्लड का CBC, आपको कितनी लंबी खांसी है, किस टाइप की खांसी है, कफ सिरप चलेगा नहीं चलेगा, कौन सा चलेगा, ये सब जान करके आप खांसी से आराम पा सकते हो। अगर यही खांसी खाते दम फूले तो हो सकता है इनहेलर थोड़ा दिन के लिए लेना पड़े। तो सब चीज़ें आप सोचो और तब ये सोचो कि क्या मैं सही कर रहा हूँ खुद के हेल्थ के लिए, क्या ये खांसी ऐसे ठीक नहीं हो रही तो मुझे एक अच्छे चिकित्सक से अपने छाती की जांच करानी चाहिए। और ये जागरूकता फैलेगी तो एंटीबायोटिक एब्यूज़ बचेगा। हो सकता है बेवजह एंटीबायोटिक के साइड इफ़ेक्ट से बच जाओ आप, हज़ारों कफ सिरप यूं ही जो पीते हो उसके साइड इफ़ेक्ट से बच जाओ आप। तो ज़रूरी है खुद को, खुद की फैमिली को और आसपास के लोगों को जागरूक करना। खासकर एकदम आम कॉमन सिम्टम है खांसी, तो इसके लिए आज मैंने 2 वीडियोस डाले, एक ये वीडियो है और इसके पहले वाला, जिन दोनों में मैंने आपको बताया कि मुख्यतः किन तरह की खांसी होती है और क्या कर सकते हैं इन खांसी के बारे में। तो कृपया करके अपने आप को जागरूक करें, खांसी के कारण को पहचानें और तो ही इलाज करें। तो संभव है कि हो सके कि आपकी खांसी अपने आप चली जाए। एक पॉइंट और एक चीज़ जो रह गई, अगर COPD का पेशेंट है, ओल्ड पेशेंट है, ओल्ड मरीज है जिसको COPD या दम फूलता है, किसी तरह से है लक्षण, दमा है, तो वो खांसी एक अलग प्रकार है, उसमें कफ निकलेगा नहीं, आप कितनी भी खांसो, आपको PND भी नहीं है, पोस्ट नेजल ड्रिप, नाक का स्प्रे लोगे वो भी काम नहीं करेगा, आप एंटी एलर्जिक लोगे वो भी काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो बीमारी का हिस्सा है वो खांसी। आपको उस खांसी को कम करने के लिए वो जो बुजुर्ग हैं जिनको COPD, जिनको बुढ़ापे वाली दमा है, उनको एक अलग से कफ सिरप देना होगा, जो कफ सिरप उस खांसी को निकलने में मदद करेगी, या उनको एनेस्टिलसिस्टीन या उनको एबीफाइलिन, डेरिफाइलिन कुछ देना होगा जिससे कफ
आराम से निकले, क्योंकि वो कफ ना श्वास नली के अंदर फंस जाता है, फंसने के कारण वो निकल नहीं पाता, तो बार बार खांसी होती है। तो किस तरह के मरीज हैं, क्या लक्षण है, इससे डिपेंड करेगा। जैसे अस्थमा वालों में अगर खांसी हो तो उनको लिवोसल्बुटामोल वाली खांसी का सिरप देना चाहिए, जो कि बहुत सारे कंपनीज का आता है। तो हमेशा खांसी के कारण को पहचानिए और सही इलाज कराइए। गलत इलाज न सिर्फ आपके हेल्थ को खराब करता है, बल्कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस करके पूरे समाज को भी बर्बाद कर सकता है। हो सकता है कि एक ऐसा बैक्टीरिया स्ट्रेन आ जाए जिस पे कोई एंटीबायोटिक काम न करे। इसीलिए ज़रूरी है हम सबको कि हम लोग अब जागरूक रहें और इस संदेश को अपने आसपास, अपने परिवार, हर जगह फैलाएं। आम लक्षण है लेकिन ध्यान देने वाली ये सारी बातें। उम्मीद है कि ये सेशन से आप लोग लाभ प्राप्त किए होंगे और आगे भी हम इस तरह का लाइव सेशन आम बीमारियों, आम लक्षणों पे करते रहेंगे। आप सभी के आशीर्वाद और स्नेह हेतु धन्यवाद। जय हिंद, जय स्वास्थ्य।